तो भाई हुंडई हो चुकी है बहुत ज़्यादा स्मार्ट। आप अंदर देख के बता सकते हैं, अगर आप किसी अपने दोस्त वगैरह पास स्नैप भेजो बना के कि कौन सी गाड़ी में बैठा है, कुछ नहीं बता सकते आप कौन सी में बैठे हो। और भाई ये हुंडई की पता नहीं क्या लैंग्वेज है, जो प्लेन वगैरह में यूज़ होती है भाई, वो लैंग्वेज इसमें हुंडई ने यूज़ करी है। ये इसका प्लेन में यूज़ मतलब होता है एच। तो हुंडई वाले ऐसे कहते हैं, बहुत चलाक होते हैं भाई हुंडई वाले, मार्केटिंग की स्ट्रैटेजी बढ़िया करके जान चुके हैं। ऐसी थोड़ी नहीं, करेक्टा भी करी है, करेक्टा जैसी बिल्कुल कर दी भाई गाड़ी, करेक्टा स्टोरी कर दी है। तो आज अपना रिव्यू है भाई वेन्यू का, मिस बिल्कुल मत करना, फटाफट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो।